हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं पूजा लूथरा और आज मैं आपको बताऊंगी मुनक्के के फायदे। दोस्तों, मुनक्का अंगूर का सूखा हुआ रूप है। ये मीठा, गूदेदार और पित्तनाशक है। आइए जानते हैं इसके फायदे। कब्ज होने पर 10 मुनक्के 1 गिलास दूध में उबाल लीजिए। रात को सोते समय उबले हुए मुनक्के खाकर ऊपर से गर्म दूध पीने से कब्ज में राहत मिलती है। 5 मुनक्के लेकर उसके बीज निकाल लें। अब इन्हें तवे पर भून लें और इसमें काली मिर्च का पाउडर मिला लें। इन्हें कुछ देर चूस कर चबा लें। ऐसा करने से खांसी में इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। मुनक्का खाने से किसी भी प्रकार की शारीरिक कमजोरी दूर होती है और शरीर हष्ट-पुष्ट होता है। मुनक्के में आयरन काफी अधिक मात्रा में होने के कारण ये खून की कमी यानी अनीमिया रोग को दूर करने में भी बहुत सहायक है। सिर दर्द या माइग्रेन का दर्द होने पर 20 मुनक्के 1 कप पानी में कुछ देर भिगोकर बाद में छानकर पीने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है। अगर आपको पेशाब रुक रुक कर आता है तो 1 कप पानी में 10 से 15 मुनक्के रात को भिगोकर सुबह मसल कर छान कर पीने से पेशाब खुलकर आने लगता है। दूध के साथ मुनक्के को खाने से सर्दी जुकाम में भी बहुत राहत मिलती है। 4-5 मुनक्के पानी में भिगो कर लेने से चक्कर आने बंद हो जाते हैं। बच्चे अगर रात को बिस्तर पर पेशाब करते हैं तो उन्हें 2-3 मुनक्के के बीज निकालकर उसमें 1 काली मिर्च डालकर रात को सोने से पहले दे दीजिए। 15 से 20 दिन इस उपाय को यूज कीजिए, बहुत फायदा होगा। अगर आप वेट लूज करना चाहते हैं तो रोज सुबह नाश्ते के रूप में दूध और मुनक्के खाइए। इससे फैट जल्दी बर्न होता है और मेटाबॉलिज्म रेट भी बढ़ता है। मुनक्का खाने से स्ट्रेस और डिप्रेशन दूर होता है और दिमाग शांत होता है। मुनक्के को दूध के साथ खाने से पुरुषों में होने वाली सेक्स प्रॉब्लम्स जैसे शीघ्र पतन और स्वप्न दोष आदि से भी छुटकारा मिलता है। सेक्स पावर बढ़ती है और शुक्राणुओं की क्वालिटी और क्वांटिटी में भी सुधार आता है। बुखार के बाद अगर भूख ना लगे तो मुनक्का, नमक और काली मिर्च को गर्म करके खाने से भूख लगनी शुरू हो जाती है। मुंह में छाले होने पर 8 से 10 मुनक्के रात को भिगो कर रख दें। सुबह मुनक्के फूल जाने पर इन्हें चबा चबा कर खा लीजिए। मुंह के छाले और जख्म ठीक हो जाएंगे और मुंह से आने वाली दुर्गंध या सांस की बदबू भी खत्म हो जाएगी। अगर बार बार पानी पीने के बावजूद भी आपकी प्यास ना बुझे तो मुनक्के को मिश्री के साथ मिलाकर दिन में 2-3 बार खाइए, बहुत फायदा होगा। मुनक्के का सेवन करने से बच्चों को स्तनपान कराने वाली महिलाओं के स्तनों में दूध की क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों में सुधार होता है। भुने हुए मुनक्के में लहसुन मिलाकर लेने से पेट की रुकी हुई गैस बाहर निकल आती है। तो ये थे मुनक्के के फायदे। प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अपने कीमती कमेंट्स भी मुझे दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊंगी। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी एंड टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय।